महासमुंद जिले में मौसम में उतार चढ़ाव के चलते लोग मौसमी बीमारी के चपेट में आ रहे हैं। मौसम में परिवर्तन के चलते भले ही थोड़ी धूप से राहत मिली है, लेकिन उमस भरी गर्मी ने अपना कहर बरपाना अब तक नहीं छोड़ा है, जिसके चलते जिले के सरकारी अस्पतालों और निजी अस्पतालों में मौसमी बीमारी के चपेट में आए लोगों की संख्या में इजाफा हुआ है। रोजाना सैकड़ों मरीज सर्दी, खांसी, बुखार के अस्पतालों में पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि जिले के सबसे बड़े अस्पताल 100 बिस्तर जिला अस्पताल में रोजाना 400 से 500 की संख्या में मरीज उपचार के लिए पहुंच रहे हैं। इसके अलावा जिले के अन्य सरकारी अस्पतालों, उप स्वास्थ्य केंद्रों में आंकड़ा रोजाना 200 से 300 पार है, तो निजी अस्पतालों में भी 200 से भी अधिक मरीज रोजाना पहुंच रहे हैं। मौसम में बदलाव के चलते लगातार बढ़ रही मरीजों की संख्या को देखते हुए सभी अस्पतालों को अलर्ट पर रखा गया है। बीमारी से पीड़ित लोगों का भी मानना है कि मौसम कभी गर्म, कभी बारिश तो कभी उमस से भरा है, जिसके चलते नरम गरम वातावरण से लोग बीमार पड़ रहे हैं। वहीं डॉक्टर भी मान रहे हैं कि मौसम के चलते सर्दी, खांसी, बुखार और वायरल के साथ साथ मलेरिया और टाइफाइड से पीड़ित मरीज रोजाना अस्पताल पहुंच रहे हैं। मौसम जो चेंज हुआ है, जैसे मैं अभी अपने बच्चे को लेके आया हूँ, सर्दी, खांसी और तेज़ बुखार, और इससे पहले मुझे भी हुआ था और लगभग ये मेरे को 15 दिन पहले हुआ था और वहाँ से ठीक हुआ। इसके बाद मेरे परिवार के बच्चे लोग को हुआ और शहर के अन्य लोगों को भी हुआ। किस टाइप का मौसम है? मौसम मतलब कहना चाहिए गर्मी, कभी उमस तो कभी ठंडा, तो नरम गरम चल रहा है। इस नाम से लोगों में तकलीफ़ हो रही है। इसको बीमारी वही सर्दी, खांसी और जुखाम आ रही, वायरल का आ रहा है जी। और दूसरी जगह भी, हर जगह में प्राइवेट में जाते हैं तो वहाँ भी बहुत भीड़ लगी हुई है और सब जगह भीड़ ही लगी हुई है। अभी देखिए हमारे यहाँ डेली आईपीडी केसेस लगभग 100 पेशेंट्स आते हैं आईपीडी में और 300 ओपीडी केसेस कवर होते हैं। और ये यूजुअली जो सीजनल इलनेसेस होती हैं लाइक वायरल फीवर्स हैं और अपर रेस्पिरेटरी इलनेसेस, लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस, निमोनिया, ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट्स और हेपेटाइटिस जो सीजनल वेरिएशंस की वजह से जो डिजीज़ेस होती हैं। बाकी जो अन्य तरह की बीमारियां होती हैं इस मौसम में, जैसे मलेरिया हो गया, डेंगू, कम से कम हर दिन की आईपीडी में हमारे पास एक मलेरिया केस आता है। डेंगू तो अभी तक से हमने ओवरऑल वी हैव नॉट कम थ्रू इट, बट लेकिन मलेरिया के केसेस आते हैं हमारे पास वाइवेक्स और फेल्सीपेरम के। 6 से 7 डॉक्टर्स यहाँ ओपीडी में बैठते हैं और हर डॉक्टर 100 to 150 केसेस देखते हैं। 10-12 पेशेंट्स तो टाइफाइड के आते हैं। तो खान पान में उन लोगों को जो यूजुअली जो मतलब ये फैलती हैं एक दूसरे से, कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ होती हैं, तो साफ़ सफाई से रहना चाहिए, उबला खाना खाना चाहिए, पानी वगैरह साफ़ पीना चाहिए।